अबे कहाँ चला गया ये? गाइस मैं ना सामने वाले पेड़ के पीछे छुप चुका हूँ और लियो मुझे ढूंढ रहा है। अबे कहाँ गया ये? ओए ओए कहाँ है तू? मैं बता रहा हूँ मेरे साथ गेम मत खेल, बाहर आ जा। अबे कहीं छोड़ के तो नहीं चला गया मुझे सड़क पे? ओए यार मुझे घर का रास्ता भी नहीं पता यार यहाँ से। मुझे लगता है ये मेरे को छोड़ के चला गया, पर कोई बात नहीं, आ जाएगा। मैं स्कूटी के पास खड़ा हो जाता हूँ, तब तक आता ही होगा मेरे को लेने, ऐसे थोड़ी चला जाएगा। देखो स्कूटी के पास खड़ा हो गया, मैं नहीं दिख रहा। तो ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है कि आपको दिखाऊं कि हमारे डॉग्स हमसे कितना प्यार करते हैं, उन्हें सड़क पे ऐसे नहीं छोड़ना चाहिए। ओ लियो जरा आजा आजा। अबे यार कहाँ चला गया तू? मुझे लगा मुझे छोड़ के चला गया। अबे भाई ये तू मेरा, तुझे कैसे छोड़ दूंगा मैं?